स्वागत है आप सभी का आज के मौसम समाचार में। तो आइए जानते हैं कैसा रहेगा आज पूरे देश भर के मौसम का हाल। वीडियो की शुरुआत की जाए उससे पहले कमेंट बॉक्स में अपने जिले का नाम जरूर बताएं, जिससे कि हम आपको डेली अपडेट करा सकें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबाना न भूलें, ताकि आप देख सकें आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले। आपको बता दें कि दिल्ली एनसीआर में मौसम ने ली करवट। बारिश के बाद यहाँ का मौसम हुआ सुहावना। तापमान में करीब 8 डिग्री की गिरावट दर्ज की गई है। तो वहीं मौसम विभाग के मुताबिक आज दिल्ली में अधिकतम तापमान 32 डिग्री और न्यूनतम तापमान 21 डिग्री के आसपास रह सकता है। दिल्ली एनसीआर हरियाणा में आज भी बारिश की संभावना जताई गई है। दिल्ली में कुछ दिन पहले प्रचंड गर्मी पड़ रही थी, लेकिन पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने के चलते मौसम में अचानक बदलाव हुआ। 10 दिन पहले तक दिल्ली का पारा 40 के पार पहुंच गया, लेकिन बीते दिनों की बारिश की वजह से अचानक मौसम बदल गया। हालांकि 26 से 27 अप्रैल से एक बार मौसम में बदलाव आने की संभावना है। IMD के मुताबिक 27 और 28 अप्रैल से दिल्ली में एक बार फिर तपिश बढ़ने लगेगी। तापमान 29 से 40 डिग्री के आसपास पहुंच सकता है। आपको बता दें कि दिल्ली के अलावा उत्तर भारत के अन्य राज्यों में लोगों को गर्मी से थोड़ी राहत महसूस हुई है। इन राज्यों में भी बारिश हो रही है, जिससे मौसम में बदलाव आया है। बीते दिन दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, राजस्थान सहित कई राज्यों में बारिश हुई है। राजस्थान में अगले 24 घंटे के दौरान फिर बारिश हो सकती है, तो वहीं 48 घंटे में असम और उसके आसपास के राज्यों में बारिश हो सकती है। इसके अलावा पश्चिम बंगाल, सिक्किम, ओडिशा, केरल, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र और बिहार में भी अगले 2 दिनों में बारिश होगी। उधर मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में अगले 5 दिनों तक बारिश की संभावना जताई गई है। आपको बता दें कि मौसम विभाग ने कहा है कि अगले 5 दिनों तक प्रदेश का मौसम ऐसे ही उतार चढ़ाव भरा रहने वाला है।